वेलकम टू गज़ल गाइस मैं आपको लाया हूँ आज बैनबरी म्यूज़ियम में। और वेरी स्मॉल म्यूज़ियम, वेरी छोटा सा म्यूज़ियम है, छोटा सा इतना सा, लेकिन फुल ऑफ हिस्ट्री है। और इसके साथ साथ मैं आपको दिखाऊंगा छोटी सी कनाल है, उस पे जो बोट्स हैं वो कैसे एक जगह से दूसरी जगह पर ट्रैवल करती हैं जबकि पानी ऊपर नीचे होता है। तो ये वो नैरो बोट्स हैं, ये आपको पीछे नज़र आ रही हैं। ये उसका मॉडल बने हुए हैं जो पुराने नैरो बोट्स होया करती थी। ये और जो पुलिसमैन शेरिफ जो भी होते थे उनके पास ये बेल्ट्स होते थे। ये उनका डिफरेंट स्टाइल, पाइप्स, उस ज़माने की पिस्टल, और ये जो से शटलक वाली जो स्टिक के अंदर से ये तो सोल निकलती है। 1830. I think we should start from there. I think ये यहाँ पे पहले बहुत सनती होता था, जगह होती थी, इंडस्ट्री होती थी धागे की। These are shaped on narrow boats और कुछ ना नेवर है, ये भी धागे को बनाने के लिए बनते हैं जिसमें।
मैं आपको नीचे ले चलता हूँ कनाल पे जहाँ पे नैरो बोट्स हैं, और मैं बता दूँगा कि वो उसको एक जगह से दूसरी जगह पे जब पानी ऊपर नीचे करना हो सिस्टमेटिकली कैसे वो इस चीज़ को करते हैं। लेट्स गो देयर। ये नैरो बोट्स जिसमें ये लोग रहते हैं और साथ साथ सफ़र भी करते हैं, वो देखें। ये तो छोटे छोटे ब्रिजेस को ऊपर नीचे करना बोट्स को गुजारने के लिए, ये सब बोट के लोग जो बोट चलाते हैं ये खुद ही करते हैं। ये मैं उसी ब्रिज पे हूँ जिस ब्रिज पे वो जो ब्रिज उसने उठाया था ऊपर किया था ताकि वो बोट यहाँ से गुजर सके। गाइस वो बोट जो थी वो यहाँ से आई थी, ये ब्रिज को इन्होंने लिफ्ट किया और अब उस ये बोट वहाँ से वहाँ चली गई, और अब ये एक और बोट आ रही है दूर से। जब गर्मियों का सीज़न आता है उसमें ये बोट्स जो हैं ये कनाल के थ्रू चलते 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 काफ़ी पार्ट ऑफ इंग्लैंड जो होती हैं वो कर लेती हैं। ये बोट्स होती हैं, ये समुद्र के लिए लाइसेंस नहीं होता इनका, ये सिर्फ कनाल बोट्स होती हैं, नैरो बोट्स होती हैं, ये इसी में ही रहती हैं। अब ये देखें तो ये था एक नैरो बोट्स का एक छोटा सा एक मंज़र। उम्मीद है पसंद आया होगा, म्यूज़ियम पसंद आया होगा। दुआ में याद रखिएगा, अपना बहुत ख्याल रखिएगा। डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब माई चैनल एंड हिट द बेल आइकॉन एंड डू व्हाटएवर यू वांट माय लवली फ्रेंड।